अली वलीउल्लाह के पीछे लोगों ने मोहम्मद का जनाजा छोड़ दिया था। ले आओ कुरान मेरे रखो सर पे, सिर्फ अली वलीउल्लाह की वजह से लोगों ने मुस्तफ़ा का जनाजा छोड़ दिया। 1.25 लाख बंदा गदीर में खड़ा था, 11 बंदे नबी के जनाजे पे आए। जुर्म किया था ज़हरा के बाबे का, सिर्फ इकरार विलायत अली, इलान विलायत अली। आज तुम अली वलीउल्लाह पढ़ोगे तन्हा हो जाओगे, बिल्कुल तन्हा होना पड़ेगा। अभी तो और ज्यादा सख्त दौर आएगा, बीवी को शौहर से मजहब छुपाना पड़ेगा, बाप को बेटों से मजहब छुपाना पड़ेगा।